भेड़िया और मेमना। एक दफ़ा का जिक्र है कि जंगल में एक भेड़िया रहता था। एक दिन वो एक नदी से पानी पी रहा था। थोड़े फासले पर एक छोटा सा मेमना भेड़ का बच्चा भी अपनी प्यास बुझा रहा था। मेमने को देखकर भेड़िए के मुंह में पानी आने लगा। भेड़िया उसे मारने का बहाना सोचने लगा। अचानक उसके ज़हन में एक ख्याल आया और वो भेड़ के बच्चे के पास भागा और कहा कि तुम पानी को गंदा क्यों कर रहे हो? क्या आप नहीं देखते कि मैं पानी पी रहा हूँ? मेमने ने जवाब दिया, जनाब, पानी आपकी तरफ से मेरी तरफ बह रहा है। मैं आपके लिए कैसे गड़बड़ कर सकता हूँ? जब भेड़िए की ये चाल न चली तो उसने एक और बहाना इजाद करने का सोचा और मेमने से सख्ती से पूछा कि तुमने पिछले साल मुझे क्यों गाली दी? मेमने ने जवाब दिया, मैं पैदा भी नहीं हुआ था तो मैं तुम्हें कैसे डांट सकता हूँ? जब भेड़िए का ये इज़ार काम न आया तो वो गुस्से से गरज कर बोला, फिर यकीनन तुम्हारे बाप या तुम्हारी माँ ने मुझे गाली दी होगी। ये कहकर भेड़िए ने उस पर हमला कर दिया और उसे मार डाला और खा गया। इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि जहाँ ताकत का इस्तेमाल गलत हो वहाँ इंसाफ मिलना मुश्किल होता है।